बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ताज़ा तीन रिपोर्ट के मुताबिक आज शाम रात और आने वाले 2 से 3 रोज़ के दौरान मुल्क भर का मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा, बालाई पंजाब, कश्मीर GB के मुख्तलिफ इलाकों में रोज़ाना की बुनियाद पर गरज चमक के तूफ़ान बनने और बाज़ इलाकों में बारिश का इम्कान है, जबकि पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के देकर बेशतर इलाकों, बलूचिस्तान और सिंध भर में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। गर्मी और हबस की शिदत में मज़ीद इजाफा होगा, इसलिए किसान और शहरी खबरदार रहें। ताहम वेदर लवर्स बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट भी सुनने। 24 अगस्त से बारिशों का नया सिलसिला मुल्क के बहुत से बालाई इलाकों में गरज चमक तेज़ आंधी के साथ बारिशों का सबब बनेगा। ताहम इस दौरान कश्मीर GB, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के बहुत से इलाकों में बारिश का इम्कान है। शुमाली बलूचिस्तान और सिंध के भी इक्का दुक्का इलाकों में बारिश मुतवक्किल है। ताहम आज शाम रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान गुजरांवाला, सियालकोट, नारावाल, मरी कलियात समेत बालाई पंजाब के चंद बालाई इलाकों, दीर, स्वात, एबटाबाद, मानसरा, पेशावर, रुकाहाट में तेज़ हवाओं, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। वस्ती जनूबी पंजाब, बलूचिस्तान और सिंध भर में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।